अलग अलग तरह के स्विचेज इसके ऊपर दिखाई देंगे आपको। ये जो स्विचेज हैं ये ज़रूरी नहीं है कि सब वीडियो सीडी में ऐसे ही हों, लेकिन काफ़ी ऐसे होते हैं, काफ़ी कईयों में कुछ एक्स्ट्रा भी दिए जाते हैं। तो बाकी तो इसमें कोई ऐसा स्विच नहीं है जो आपको कोई ख़ास बताया जाए, लेकिन इसके अंदर एक यहाँ पे एक स्विच है NP। ये देखिए ये स्विच है, थोड़ा सा इसे और सीधे, ये वाला, इस पर लिखा हुआ है N/P NTSC पाल। इसके आगे रियर पैनल, ये रियर पैनल लीजिए, देखिए वीडियो आउट, उसके बाद है नीचे RF आउट, L1 R1 L2 R2, ऑडियो आउट लेफ्ट, ऑडियो आउट राइट। ये जो वीडियो है ये आपने देखा येलो कलर में मार्क किया हुआ है, इट इज़ ए यूनिवर्सल स्टैंडर्ड। आपके टीवी के अंदर भी हमेशा येलो मिलेगा आपको वीडियो, और आपके वीडियो CD DVD के अंदर भी हमेशा येलो ही मिलेगा आपको। तो कभी भी आपको वीडियो का लिखा ना भी हो वहाँ पे, तो आप येलो कलर देख के समझ जाइएगा कि ये वीडियो का ही सॉकेट है। और यहाँ पे जो हम लोग कनेक्टर यूज़ करते हैं वो RCA कनेक्टर यूज़ होता है, RC प्लग जिसे हम लोग बोलते हैं, जो नॉर्मल होता है। उसके बाद में आगे स्पीकर्स की सॉकेट्स हैं। एक स्पीकर का जो पॉइंट है, 2 स्पीकर्स, ये आपको DVD में कभी नहीं मिलेंगे। ये वाली जो अच्छी वीडियो सीडीज होंगी उसमें भी ये नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि ये चाइना ने स्पेशली हिंदुस्तानियों को रेड, ठीक है जी, यहाँ पे मार्किंग है। कभी आपने देखा कि रेड एंड ब्लैक पॉजिटिव नेगेटिव जो ये है, स्पीकर की जो ओरिजिनल केबल्स जो आती हैं उसके ऊपर भी रेड एंड ब्लैक मार्किंग की होती है, ठीक है जी। अगर आप स्पीकर को कॉलम को खोलोगे, स्पीकर कॉलम जो बॉक्स रहते हैं, जब आप उसे खोलेंगे तो स्पीकर के पीछे भी जब देखेंगे, स्पीकर की जो चेसिस रहती है, चेसिस के ऊपर भी मार्किंग की होती है प्लस एंड माइनस। तो मतलब ये है कि उस पॉइंट से लेके एम्पलीफायर के कनेक्शन पॉइंट तक इट शुड बी रेड ओनली, इफ इट इज़ रेड। माइनस में ही जाना चाहिए। अगर आप उल्टा लगा दोगे तो क्या होगा, साउंड बराबर नहीं आएगा। साउंड बराबर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? देखिए उसमें होता क्या है, मान लीजिए कि मैंने जो राइट चैनल है उसको तो प्रॉपर मैनर में लगाया है एज पर द मैन्युफैक्चर एडवाइस, लेकिन लेफ़्ट को लगाते समय मैंने ध्यान नहीं दिया और रेड ब्लैक में ब्लैक रेड में लगा दिया। अभी क्या है कि अभी साउंड प्रोड्यूस हुआ, स्टीरियो साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, तो जो स्पीकर का जो कोन है, जो उसके नीचे स्पाइडर लगा हुआ है, एक को वोल्टेज मिल रही है इस साइकिल में, एक को मिल रही है इस साइकिल में, क्योंकि मैंने वहाँ से पोलैरिटी रिवर्स कर दी। अब आप देखो ध्वनि ट्रेड कर रहा होगा, दूसरों समय अंदर होगा, जबकि दोनों को साइमल्टेनियसली बाहर ही चाहिए था करना। DC सप्लाई, ठीक है जी, 12 प्लस एंड माइनस, इसमें अंतर है। ये जो DC सप्लाई है इसमें उन्होंने अंदर की तरफ अगर आप देखेंगे तो ये देखिए 2 डार्ट यूज़ किए हुए हैं यहाँ पे, दिख रहा है जी आपको? ये देखिए डार्ट्स लगे हुए, ये काहे के लिए लगाए हैं कुछ पता है आपको? ये क्या किया उन्होंने, मान लीजिए कि मैं विदाउट डिस्टर्बिंग माई मूवी, मैं चाहता हूँ, ये देखिए ये लॉजिक कार्ड है हमारा, लेकिन मेरी मूवी डिस्टर्ब नहीं। ये लॉजिक कार्ड बड़ा कॉमनली यूज़ होता है चाइनीज़ जो वीडियो सीडी है। मैं अपनी बैटरी ये भी बताते हैं आपको। मार्केट के अंदर 3 तरह के लॉजिक कार्ड यूज़ किए जाते हैं। वो डिसाइड करेंगे। एक तो ये है, इसको बोलते हैं हम लोग 3210। 3210 का मतलब है कि इसके अंदर हम लोगों ने एक वीडियो IC यूज़ किया हुआ, वो ये लगा हुआ है 3210। एक आता है सन प्लस, काफ़ी कॉमनली अवेलेबल मार्केट के अंदर, और एक कार्ड वो सैमसंग का कार्ड रहता है। उसके अंदर जैसे आप देखें यहाँ पे लिखा हुआ है इन्होंने वीडियो ड्राइव, और ESS कंपनी का नाम है, इसी तरह से यहाँ पे सैमसंग लिखा होता है, तो वो सैमसंग के नाम से भी वो कार्ड अवेलेबल है मार्केट। लेकिन मेजॉरिटी कार्ड जो वो सन प्लस और यही 3210 का कार्ड ही यूज़ करते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो हमने यहाँ पे कॉमनली यूज़ ICs इन लॉजिक कार्ड VCD जो लिखा हुआ है, सबसे पहले जो IC लिखा हमने 9259, वो ये वाला IC है, अंडर दिस हीट सिंक, ठीक है जी। और उसके बाद में हमने कार्ड लिखा है 9284 DSP, डिजिटल
सिग्नल प्रोसेसर जो है वो आपका आईसी ये है, ये वो 9284 दिस वन। उसके बाद में 3207 जो ये भी वीडियो ड्राइव है, ये दोनों वीडियो ड्राइव हैं। 3210 जी हाँ। उसके बाद में है रैम आईसी आपका, डायनेमिक रैम मेमोरी है 260, वो ये आईसी लगा हुआ है दिस वन। उसके बाद में है रोम आईसी, और उसके बाद में है आरएफ सर्वो ये वाला 3210 ये वाला आईसी, ये वाला। हर वीडियो सीडी हर डीवीडी के अंदर आपको मिलेंगे, माइक्रो प्रोसेसर, रोम, रैम, डीएसपी, हर जगह सर्वो कंट्रोल, मोटर कंट्रोल, सब जगह आपको ये आईसीस मिलेंगे। अब ये जो लॉजिक कार्ड है, हमने जब आपको बताया था, जब पावर सप्लाई सेक्शन बताया था, तो 2 सप्लाईज आती हैं वहाँ पे, 5 वोल्ट है और एक 8 वोल्ट है। जो 5 वोल्ट सप्लाई है वो हम लोग बाकी ये जो आईसीस हैं इन सब आईसीस के लिए हम इन आईसीस के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन 8 वोल्ट सिर्फ इस आईसी के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि इससे हमें क्या ड्राइव करना है, मोटर। ये मोटर ड्राइव करने के लिए है। और उसके बाद में देखिए ये यहाँ पे एक फ्लैप लगा है, फ्लेक्सिबल फ्लैप, फ्लेक्सिबल बस भी बोल देते हैं, कोई रिबन भी बोल देते हैं, ऐसे रिबन वायर बोल देते हैं, कुछ फ्लेक्सिबल पीसीबी बोल देते हैं, हर आदमी अपने हिसाब से बोलता है। ये बहुत फ्लेक्सिबल है। ये फ्लेक्सिबल क्यों है? रीज़न ये है कि इसने हमेशा आगे या पीछे जाना विद रिस्पेक्ट टू वो जो आपका नॉट रिस्पेक्ट टू विद लेज़र गन, बिकॉज लेज़र गन असेंबली के साथ ये फ्लैप जो लगा, ये जो फ्लैप है ये आप लिख लीजिए 16 पिन का फ्लैप है, ये 16 पिन, लेकिन डीवीडी के अंदर ये फ्लैप 24 पिन का रहता है। ये आप नोट कर लीजिए डिफरेंस, क्योंकि डीवीडी के लेज़र और ये लेज़र दोनों अलग अलग हैं। डीवीडी का जो रेजोनेंस है वो 500 है और इसका 350 है, टू रेजोल्यूशन, सॉरी रेजोल्यूशन। ये हमने आपको बताया था कि MPG-1 फॉर्मेट में ये काम करता है और DVD 2 के अंदर काम करती है। ठीक है, चले जाइए चले। अब देखिए इस कार्ड के अंदर ये जो रैम लगी हुई है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वाला लगा हुआ था, इसी जगह पे अगर ट्रांजिस्टर लगा हुआ है तो ये नंबर है, इसी तरह में डार्ट लगा तो ये नंबर है। तो वो आप अपनी एक लिस्ट बना सकते हैं जब भी आप काम करें कि इस वाले में ट्रांजिस्टर के अंदर ये नंबर था, रेजिस्टेंस के अंदर ये नंबर था और जीना डार्ट वाले में ये नंबर था। वो अपने पास रखिए, जब भी आपको कभी ऐसी प्रॉब्लम आए तो सेम रैम ही आप चेंज करके देखिए, अदरवाइज़ दूसरा कोई रैम भी लगाएंगे तो वो काम नहीं करने वाली इस पर। तो रैम बड़ी इंपॉर्टेंट है इसके अंदर, सेम मैन्युफैक्चर की। अब यहीं से सब आउटपुट्स देखिए जा रही हैं, पावर सप्लाई से भी आ रही है और फ्रंट पैनल को भी जा रही है। ये आपकी रील मोटर है, ये आपको खोल के दिखाते हैं अभी। ये भी मोटर की सप्लाई है। ये आपकी फ्लैप जो है ये लेज़र को जा रहा है। अब लेज़र के साथ में अब ये तो लॉजिक कार्ड हो गया, एक दफ़ा क्विक रिव्यू कर लेते हैं। लॉजिक कार्ड, कन्वर्टर, पावर सप्लाई, पावर ट्रांसफार्मर, एम्पलीफायर, फ्रंट पैनल के नीचे यहाँ पे लगी हुई है डिस्प्ले वाली पीसीबी। और इसमें जो इम्पोर्टेंट जो और 2 कंपोनेंट रह गए हैं वो है मैकेनिज़्म और उसके साथ में लेज़र गन या लेज़र लेंस या ऑप्टिकल लेंस, जो भी आप बोलना चाहें। अब देखिए ये जो मैं पोर्शन खोलने जा रहा हूँ ये मैग्नेटिक डिस्क है। 2 स्क्रू की हेल्प के साथ में ये ऊपर लगी हुई है। ये जो मैग्नेटिक डिस्क है ये होल्ड डीवीडी या वीडियो सीडी डिस्क को होल्ड करने के लिए काम आती है। ये देखिए ये चीज़ देख रहे हैं आप, इसके बीच में ये लूज़ है। ये देखिए ये जो है इसमें मैग्नेट है, ये देखिए उठा रहा है ना, ये इसके इन बिटवीन मैग्नेट है। और यहाँ पे रील मोटर लगी हुई है। ये देखिए स्पिंडल मोटर, ये स्पिंडल मोटर, रील मोटर। ये स्पिंडल मोटर जो है इसके ऊपर भी एक डिस्क लगी हुई है। ये डिस्क जो है ये भी मेटल की है।
तो जब ये मेटल के बीच में हम लोग ऐसे सीडी को रेस्ट पोजीशन पे रखते हैं, जब इसके ऊपर लगाता हूँ मैं, तो वो क्या करता है, सीडी इसे होल्ड कर लेती है, सीडी को ये होल्ड कर लेता है। इससे क्या है कि वॉपर फ्लटर जो आप बोलते हो जिसे, उसमें काफ़ी कमी आ जाती है। अगर ये नहीं लगाएंगे तो स्पीड कांस्टेंट नहीं रहेगी। कांस्टेंट नहीं रहने से क्या कि लेज़र को फोकस करने में काफ़ी दिक्कत रहेगी। तो इसीलिए इन्होंने लगाया कि द मोमेंट आप इसको ऊपर रखते हो तो ये एकदम से पकड़े, आप देखिए आराम से घूम रही है। अगर मैं थोड़ा सा इसका बैलेंस आउट करूँ तो ये घूमेगी नहीं। ठीक है जी। तो इसका मेन इंपॉर्टेंट रोल है टू होल्ड द वीडियो सीडी डिस्क और डीवीडी डिस्क। अब इसमें क्या प्रॉब्लम रहती है, कई दफ़ा क्या होता है कि हम लोग देखते हैं कि वीडियो सीडी और डीवीडी के इस जगह पे काफ़ी स्क्रैचेस आ जाते हैं, बिल्कुल राउंड। आपने देखा कभी? अगर इस तरह का नज़र आए तो आप समझ लीजिए कि आपकी ये जो प्लेटर है जो डिस्क के ऊपर लगा हुआ, प्लेट जो लगी हुई है डिस्क, इसकी अलाइनमेंट आउट हो गई है। ये जो है ये अपनी प्रॉपर जगह पे नहीं है, ये थोड़ा सा नीचे चला गया। इसके नीचे जाने से क्या होगा, इस प्लेट में और इसके अंदर ये जो ट्रे है, ट्रे और इसके अंदर का गैप कम हो जाएगा। गैप कम होने से क्या है कि जब आप इसे घुमाओगे तो ये इसके ऊपर इस जगह पे सीडी जो है आपकी घिसेगी इसके साथ में और स्क्रैच बनाएगी। तो कभी ऐसी प्रॉब्लम आपको दिखाई दे, ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है ये वाली, क्योंकि ये टाइमली कई दफ़ा क्या होता है समहाउ ये दब जाती है अपने आप ही। कई दफ़ा प्लास्टिक वाला पोर्शन हल्का सा बीच में फट जाता है और इस वजह से ये थोड़ा नीचे चली जाती है। नीचे चले जाने से ये कॉन्स्टेंटली इसे घुमाएगी नहीं। देखिए जैसे ये घूम रही है, नहीं घुमाएगी इसे। तो उस समय आप क्या करेंगे, इसको एक पेचकस लेके थोड़ा सा ऊपर उठाइए, एक प्रॉपर पोजीशन पहले बना लीजिए। जब बन जाए एक हल्का सा ड्रॉप, किसका, एल्फी का, एल्फी का एक हल्का सा ड्रॉप डालना है। ड्रॉप डालने से पहले आपको श्योर होना पड़ेगा कि वो ड्रॉप नीचे मोटर में ना चला जाए। तो या तो इसे निकाल लीजिए बाहर, इसे बाहर निकाल के उल्टा रख के डालिए तो सिर्फ वो डिस्क के ऊपर ही जाएगा, नीचे की तरफ नहीं जाएगा। या अगर आप इतने एक्सपर्ट हैं कि आप विदाउट निकाले कर सकते हैं तो वैसे भी कर सकते हैं। और देखिए स्पिंडल जो बीच में मोटर की, जो स्पिंडल मोटर की जो ये स्पिंडल बाहर आई हुई है, ये बिल्कुल इसके बराबर में है। तो ये इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है, एग्जैक्ट पोजीशनिंग है। तो आप अगर एल्फी लगा के इसको डालते हो तो बिल्कुल इसी के बराबर में आना चाहिए, इससे ना ऊपर ना नीचे आना चाहिए। अगर ऊपर आएगा तो वो ऊपर जाके फंसना शुरू हो जाएगी, नीचे आएगा तो नीचे। इट शुड बी इन ए प्रॉपर डिस्टेंस। जो इसमें फोटो डायोड लगा हुआ है उस डायोड की वोल्टेज को कंट्रोल करता है। उससे क्या होता है कि जो बीम की इंटेंसिटी है उसको हम कम करते हैं और बढ़ाते हैं। कुछ आपने देखा होगा जैसे स्टार मूवी के ऊपर कोई पिक्चर चल रही है, स्टार प्लस पे पिक्चर चल रही है, तो एकदम से छोटे छोटे ब्लॉक बन जाते हैं, साथ में क्रैकिंग साउंड पीछे से आती है, पिक्चर पूरी नहीं आती। तो वो बेसिकली अगर वीसीआर वाली भाषा में बात करें तो वो ट्रैकिंग है। उसमें पिक्चर गंदी हो जाती थी, साफ, इसमें साफ़ नहीं कर सकते हम लोग। तो उस पोर्शन को ये प्रॉपरली पढ़ नहीं पाता, इसलिए अनवांटेड जो इन्फॉर्मेशन है वो डीएसपी को भेजता है, वो प्रोसेस करके अलग से एक सिग्नल बना के बना देता है अपनी मर्ज़ी के हिसाब से। उस चीज़ को ठीक करने के लिए ये जो प्रीसेट है इसको आप घुमा के देख सकते हो, आइदर साइड, राइट और लेफ़्ट। लेकिन पूरा लेफ़्ट नहीं कभी भी घुमाना है इसे। पूरा लेफ़्ट घुमाने से क्या है कि आप पावर सप्लाई को पूरा शॉर्ट कर लेंगे, उससे डायोड जो है उसका ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। ऑलवेज़ आप इसे राइट हैंड साइड पे घुमाइए, लेफ्ट हैंड पे थोड़ा सा घुमा के चेक कीजिए। ये जो प्रॉब्लम है आपकी नॉर्मली आती है, कुछ लोग बोलते हैं कि जी मेरा 2 ट्रैक तो ठीक चलते हैं, चौथा ट्रैक नहीं चलता, या 2 CDD ठीक चलती हैं और ये बाकी की 5 तो ठीक ही नहीं चलती जी। उस समय आप इसको मूव करके देख सकते हैं उस कंडीशन में। लेकिन एक बात याद रखिए, कल भी हमने बताया था कि हमेशा इलेक्ट्रॉनिक्स रिपेयर के लिए आप एक हैबिट डाल लीजिए कि अपने वर्कशॉप के अंदर हमेशा एक मार्कर ज़रूर रखिए, ब्लैक कलर का, वाइट कलर का, रेड कलर, जो भी कलर आपको पसंद है, एक मार्कर रखिए। और इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं वो काम करने से पहले मार्किंग ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके पास रेफरेंस हर चीज़ का होना ज़रूरी है। जब आपने ये प्रीसेट को हिलाना उससे पहले आप मार्किंग कीजिए कि मेरी ओरिजिनल पोजीशन क्या थी कहीं भी। नॉर्मली जब भी आप देखेंगे इसके ऊपर हमेशा कंपनी ने वाइट कलर का फ्लूइड लगाया होता है, हमेशा। वो कंपनी की खुद की मार्किंग है, ये फाइनल एडजस्टमेंट है। लेकिन जब आपने हिलाना है तो आपके पास मार्किंग होनी चाहिए। अगर आपने दोनों तरफ घुमाया और आपका काम नहीं हुआ तो वापस उसको उसी ओरिजिनल पोजीशन में छोड़ दीजिए। ठीक है जी। किधर मार्किंग करने के साथ? कहीं भी यहाँ लगा दीजिए मार्किंग,
और यहाँ लगा दीजिए। लेकिन जब वापस आप नहीं काम हुआ तो उसको उसी पोजीशन पे मार्क को मिला के, क्योंकि दोनों पोर्शन पे मार्क है, यहाँ भी आएगा यहाँ भी आएगा, ठीक है। तो ये पूरी लाइन बन जाएगी। लाइन पूरा बना है तो इसका मतलब ओरिजिनल पोजीशन पे आ गया, तो आप उसे कर लीजिए, ठीक। अब देखिए ये जो यूनिट मार्केट से जब आप लाते हैं तो इस पोजीशन में होता है। ये देखिए सिमोस है, इसमें मैं यहीं पे देखिएगा आप, क्योंकि मैं सबको दिखाऊँ, बाद में आप ले लीजिएगा। ये देखिए ये इसकी कैरियर असेंबली है। कैरियर असेंबली के अंदर ये इस जगह पे कैरियर, इधर ले जाइएगा, यहाँ पे ये कैरियर स्लॉट है। ये जो है स्पिंडल भी बोल देते हैं, स्लॉट बोल देते हैं। कहाँ भैया ये मैं कहाँ चले गए। ये देखिए ये आप देख रहे हैं, ये रॉड एक लगी हुई है, बहुत रिफाइन है, क्योंकि इसके ऊपर असेंबली ने मूव करना है अपवर्ड डाउनवर्ड, इसके ऊपर ये चलती है। ये देखिए इस तरह से यहाँ से लेके ये यहाँ तक है स्पिंडल पूरी की पूरी। तो जब इसे डालना होता है तो हम आगे की तरफ से, ये 2 लॉक लगे हुए हैं यहाँ पे, ये वाले, ये अगर इसको थोड़ा सा मैं इधर करूँगा, ये देखिए दिखाई दे रहा है जी आपको, ये किया मैंने, और इसको मैं थोड़ा सा अगर आगे की तरफ करूँगा, ये देखिए ये बाहर निकल गई ना, ये देखिए दिखाई दे रही है आपको। तो आगे की तरफ आप खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएगी, असेंबली आपके हाथ में आ जाएगी। अब देखिए इसके अंदर अब आप एक्शन नोट कीजिएगा कि मैं जब इसे 2 3 4 दफ़ा अंदर करता हूँ तो आप देखिएगा कौन कौन से एक्शन है, बाद में उसकी बात करते हैं। देखा जी आपने क्या क्या हुआ। whole unit has come. राइट जी। अब क्या हो रहा है देखिए, सबसे पहले जब मैंने इसको बाहर की तरफ निकाला तो आपने देखा कि ये जो असेंबली थी, टोटल असेंबली ये डाउनवर्ड चली गई। ये मैकेनिकल कंट्रोल्ड है। ये जो बात हो रही है हर डीवीडी हर वीडियो सीडी की बात हो रही है, दुनिया के हर वीडियो सीडी और दुनिया के हर डीवीडी की। इसमें सोनी, हिटाची, चाइनीज़ का कोई लेन देन नहीं है, क्योंकि ये टेक्नोलॉजी सोनी फिलिप्स की है, वो एक यूनिवर्सल टेक्नोलॉजी है उनका। जब आप इसे अंदर करें, बाहर की तरफ निकालेंगे तो ये टोटल जो मैकेनिज़्म है ये डाउनवर्ड जाएगा। डाउनवर्ड इसलिए जाएगा कि उसको वापस सीडी को लेके आना, सीडी को फिर उठाना है उसको। तो जब मैं इसे अंदर करता हूँ तो आप देखिए क्या क्या हो रहा है। एक तो सबसे पहले मैकेनिज़्म ऊपर आया, और ये जो डिस्क है, जो ये प्लेटर लगा हुआ है, ये देखिए ये एक दफ़ा इसने रोटेट किया, देखा आपने, रोटेट करने के बाद में वो बंद हो गया। बंद इसलिए हुआ कि इसके अंदर सीडी नहीं है। और उसी समय क्या हो रहा है, अब देखिए कि जो आपका लेज़र लेंस है ये पेनिट्रेट कर रहा है ऊपर नीचे, ये सीडी को ढूंढ रहा है इस समय कि कहाँ है तू। वही ढूंढ रहा है ना भैया, कहाँ चली गई। जैसी सीडी से मिलेगी उसका जो इंडेक्स होगा उसे ये रीड करेगा। रीड करने के बाद में माइक्रो प्रोसेसर को इमीडिएटली डीएसपी के थ्रू एक सिग्नल देगा कि नाउ सीडी इज़ इन। सीडी इन होते ही सर्वो से आपके ड्राइवर जो आईसी है इसको सेंस मिलेगी, ये कंटिन्यूसली मोटर को ऑन कर देगा और स्टार्ट रोटेटिंग। अभी क्या है कि जब हम सेट ऑन करके ऑफ करके दोबारा ऑन करते हैं तो सारी की सारी जो पोजीशनिंग है वो रीसेट में जाते हैं, जितने आईसी लगे हैं वो सब रीसेट होते हैं बाय मूविंग दिस। दिखाते हुए क्या चीज़ मैं दिखाता हूँ, अच्छा सॉरी, अच्छा ये आप देख रहे हैं, ये यहाँ पे पिनियन लगा हुआ है, पिनियन गियर है ये गियर जो है इसके साथ इसकी मैं आपको दूसरे में दिखा दूंगा, इसका एक्शन देख लीजिए आप। तो मैं हाथ से इसको क्या किया है, पीछे कर दिया इसको, टोटल असेंबली को, ये असेंबली पीछे चली गई है, ठीक है जी। अभी क्या एक्शन देखना आपने, देखिएगा कि जब मैं इसे ऑफ करके ऑन करता हूँ तो सारे का सारा सेटअप रीसेट पोजीशन में जाता है। रीसेट का मतलब है कि ये असेंबली जो है मेरी आगे आनी चाहिए, जब तक ये आगे नहीं आएगी तब तक कोई काम होने वाला नहीं है। ये मैंने बंद किया, उसने एक छलांग लगाई, आपने देखा अभी, ये देखिए ये भाई साहब वापस आ गए, देखा आपने। तो ये जो रीसेट पोजीशन है, कभी भी आप डीवीडी वीडियो सीडी आपकी ख़राब है तो उसे खोलिए, खोल के सबसे पहले चेक कीजिए कि ये रीसेट पोजीशन में जा रहा है या नहीं जा रहा। रीसेट पोजीशन ना जाना आना जो है वो आपका इसी गियर को, अगर आप इस गियर को, पिनियन गियर को अगर हाथ से आप आहिस्ता सा मूव करेंगे
तो ये पीछे की तरफ चला जाएगा, दोबारा ऑन करेंगे इसे वापस अपनी जगह पे आना चाहिए। अब देखिए जब ये पीछे होता है, ये देखिए ये जब पीछे है, इसी के ऊपर ये जो असेंबली है ये मूव कर रही है आपकी। अब देखिए इसमें क्या है, ये यहाँ पे लगा हुआ है आपका आईसी लगा हुआ है, जो सेंसर है ये आपका यहाँ पे मेटल डार्ट लगा हुआ है, फोटो डार्ट जिसे बोलते हैं। अगर आप इसकी अपने पास वो देखें तो मैं इसको आपको इस पे दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए जी, ये लेज़र डार्ट है आपका, मेटल डार्ट जिसे बोला था अभी, ये लेज़र डार्ट है। लेज़र डार्ट के 3 पॉइंट्स हैं, सप्लाई, ग्राउंड और मॉनिटर डार्ट सिग्नल। ये मॉनिटर डार्ट सिग्नल जो इससे आप प्रोड्यूस करते हैं, ये लेज़र बीम। ये लेज़र बीम जो है, ये लेज़र बीम यहाँ पे एक सेमी ट्रांसपेरेंट मिरर लगा होता है, वहाँ पे हिट करता है। ये 45 डिग्री एंगल के अंदर लगा होता है। ये यहाँ से सीधा इस लेंस के थ्रू आपके ऊपर यहाँ से गया, ये लेज़र डिस्क को यहाँ से वापस होके आपके फोटो डार्ट चिप को चला गया। यही आपका डिजिटल सिग्नल को प्रोसेस करने के बाद में लॉजिक कार्ड तो सिग्नल इनके थ्रू आपका जाता है। ये इसी तरह से होता है असेंबली। अच्छा, इसके अंदर देखिए यहाँ पे 2 मैग्नेट लगे हुए हैं, मैग्नेट एक ये है, एक मैग्नेट ये है, और ये कॉयल है। ये कॉयल जो है, ये वाली कॉयल है जी, ये देखिए ये कॉयल है, ये देख रहे हैं जी, कॉयल दिख रही है आपको, दोनों तरफ बनी हुई है। ये रेडियल ट्रैकिंग कॉइल्स है। ये क्या करता है, जो ऑटोमेटिक ट्रैकिंग करते थे आप वीसीआर के अंदर, ये वो सेम ही सिस्टम है लेकिन मैकेनिकल है इसमें। तो माइक्रो प्रोसेसर जो है वो सेंस करने के बाद में, क्योंकि जैसे जैसे सीडी इसके ऊपर रन करती है, इसको आहिस्ता आहिस्ता पीछे होना होता है, आहिस्ता आहिस्ता, या आहिस्ता आहिस्ता आगे होना होता है। तो उस समय कुछ स्क्रैचेस भी वीडियो सीडी के ऊपर रहते हैं, डिस्क के ऊपर, तो उसको सेंस करने के बाद में ये एग्जैक्ट ट्रैकिंग करने की कोशिश करती है पिट्स और फ्लैट को। अगर वहाँ नहीं बढ़ेगी तो फोकस नहीं कर पाएगी। तो वो जो है फोकसिंग जो है, आप देखिए जब मैं इसे, एक यहाँ पे पाइवट लगा हुआ है PIVOT, ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, विद दिस और इसके साथ में जब ये आगे, ये देखिए असेंबली हो रही है आगे पीछे जी, बोलिए हाँ या ना। हो रही है, मैं को तभी मैं नीचे देख रहा हूँ ना इस वजह से। तो ये देखिए जब ये आगे पीछे करते हैं हम, तो इससे क्या होता है, वो जो बीम है वो कोशिश करती है कि एग्जैक्ट पिट्स और फ्लैट को ही हिट करे। जब तक वो नहीं करेगी तब तक वो सिग्नल जो है प्रॉपरली वापस नहीं आएगा। तो ये एक मूवमेंट जो है ये चलती है, इसको कंट्रोल करता है आपका सर्वो आईसी। ये आपका रहा है मेटल डार्ट, ये देखिए मेटल डार्ट ये वाला है। ये जैसे पीछे 3 पिन दिखाई थी आपको, ये 3 पिन इसकी हैं, राइट जी। फिर उसके बाद में ये आपकी फ़ोटो डार्ट आ गया, ये पीछे लगा हुआ है। आगे इसका हल्का सा ये दिखाई दे रहा है सरफेस, जहाँ पे ये सेंस लेज़र आके इस पर पड़ती है और ये फिर आगे प्रोसेस करके भेजता है। और इसके इस जगह पे ये जो है ये यहाँ पे ऐसे फिक्स होता है इस तरह से, और बिल्कुल इसके सामने अंदर यहाँ पे इस जगह में वो ग्लास जो है सेमी ट्रांसपेरेंट, जो ग्लास बता रहे थे, वो सेमी ट्रांसपेरेंट जो गिलास है इसके अंदर जाता है। वो मेरे ख्याल से पिछली दफ़ा क्लास में लोगों ने लिया था, पता नहीं आगे पीछे हो गया, नहीं तो वो भी आपको दिखा देता मैं। तो अब देखिए इसमें क्या है कि 2 चीज़ें आप एक याद रखिए, चाइनीज़ और जापानीज़ की पहचान आपको बता देता हूँ कैसे होती है। अगर आप इसकी कैरियर असेंबली को देखें, दोनों की कैरियर असेंबली को ध्यान से देखिए। एक असेंबली ये है, दिखाई दे रहा है वहाँ, और एक असेंबली ये है, और ये होल है इसका कैरियर का, जिसमें स्लॉट जाती है। इसमें आप डिफरेंस देख रहे हैं, आप दोनों में दिखाई दे रहा है एक डिफरेंस, बहुत बड़ा डिफरेंस दिखाई दे रहा है। नहीं दिखाई दे रहा है, प्रीसेट तो दोनों चाहिएगा। अब देखिए इसमें हो सकता है कैमरे में दिखाई तो दे रहा है यार फर्स्ट क्लास। देखिए ये जो है ना,
ये ब्रास का एक बुश लगा हुआ है इसके अंदर, ये ब्रास का बुश है, लेकिन इसके अंदर कोई बुश नहीं लगा हुआ। देखिए आप दिखाई दे रहा है यहाँ से कुछ दिख रहा है ना, इसके अंदर ब्रास के बुश लगे हुए हैं। ये देखिए पिछले से बुश दिखाई दिया, लेकिन इसके अंदर कोई बुश नहीं है। यहाँ पे दिखाओ, यहाँ पे दिखेगा अभी, देख रहे हैं जी, लेकिन इसके अंदर बुश कोई नहीं। हाँ ये थोड़ा सा और करो फोकस। तो ये जैपनीज़ है, ये चाइनीज़ है। जब भी आपको मार्केट से लेना हो तो सबसे पहले आप इसे निकाल के देखिए, अगर तो इसमें ब्रास के बुश लगे हुए हैं 2 बुश, तो समझ लीजिए जैपनीज़ है, जिसमें नहीं है वो चाइनीज़ है। और जितने भी ये मार्केट के अंदर लेज़र आती हैं, आप नहीं ला के आप 100% कन्फर्म्ड हो कि आपकी लेज़र ख़राब है, आपने नहीं लाई नहीं डाली, वो चलेगी नहीं, कभी नहीं चलेगी जब तक आप इसका एक लॉक नहीं खोलोगे। जितने भी लेज़र गन रहती हैं मार्केट के अंदर से जब लेके आते हो तो उसका एक एंटी स्टैटिक लॉक रहता है, उस लॉक को ओपन करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। आप अब देखिए दोनों को ही फोकस कर लेना जी। दोनों आ रही जी, दिखाई दे रही है आपको। और ये वाला पोर्शन आप देख रहे हो, ये देखिए पास कीजिए थोड़ा सा और नहीं जाएगा, फोकस नहीं होगा। चलो ये मैं आपको वैसे दिखा दूंगा, दिखाई दे रहा है नहीं, वहाँ पे एक स्पॉट है, ये जो है ना ये और ये दोनों पॉइंट्स आपस में खुले हुए हैं इस समय। ये खुले होने का मतलब है कि इसमें से लॉक ओपन है, लेकिन जब आप मार्केट से लाते हो तो अब ऐसे नहीं होते, तब इस तरह से होता है। ये देखिए इसी लॉक के ऊपर शोल्डर लगा हुआ है, ये देखिए ये शोल्डर लगा हुआ है, देख रहे हैं आप। तो इस शोल्डर को उतारना बहुत ज़रूरी है, अगर आप ये नहीं उतारेंगे तो इसमें से लेज़र प्रोड्यूस नहीं होगी। तो ये एक लॉक मैन्युफैक्चर बना के देता है कि किसी भी तरह से ये डैमेज ना हो एंटी स्टैटिक चार्ज की वजह से, स्टैटिक चार्ज जो आपका रहता है। लेकिन इसको निकालने से पहले बी श्योर कि या तो आप अपनी बॉडी को कम्प्लीटली डिस्चार्ज करें विद द स्ट्रैप, जो सिमोस आईसी को यूज़ करने के लिए बताए जाते हैं। डिस्क आपकी ठीक है, अगर डिस्क आपकी ठीक है तो उसके बाद में आप चेक कीजिए, ये जो यहाँ पे गियर लगा होता है, ये जो गियर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये वाला गियर, ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, ये गियर जो है पिनियन गियर है। ये गियर बड़ा बारीक इसके थ्रेड्स हैं, बहुत बारीक थ्रेड्स हैं इसके। तो ये जो गियर है ये नॉर्मली गियर कट जाता है। ये कटने में क्या होगा कि जहाँ पे एक जो टीथ इसका कटा होगा वो वहीं पे ऐसे करे जाएगा, तो इस असेंबली को ना आगे ना पीछे की तरफ लेके जाएगा। साउंड भी आ जाएगा, साउंड आ जाएगा। साउंड नहीं आएगा, अगर साउंड आ जाएगा तो फिर तो काम हो गया आपका। सर ये जो असेंबली है ये नॉर्मली इसी पोजीशन में लाई करती है या आगे पीछे भी मूव करती है? विच असेंबली? जैसे आपने उंगली से इसको पीछे लेके आए थे, ये वाली टू शो द लेजर, ये जब पीछे, हाँ ये असेंबली, ये जो पूरा सेट है लेजर वाला, ये पीछे भी जाता है? बिल्कुल जाता है, नहीं पीछे जाएगा, पीछे जाएगा। उसमें ऐसा है ना, देखिए ये जो सीडी है, ये जो सीडी है, सबसे पहले मैंने आपको बताया कि सीडी मैंने रेस्ट की ऑन किया, ये अपने आप अंदर से बाहर से अंदर आ गई, आउटवर्ड से इनवर्ट गई, यहाँ जाके इसने लेंस ऊपर नीचे हुआ, बीम प्रोड्यूस हुई, तो इसने रीड किया। रीड करने में क्या है कि पुश इसे आप आसानी से निकाल सकते हो, इसके नीचे लॉक लगे होते हैं। अब जिसको प्रैक्टिस है वो इस तरह से भी निकाल लेते हैं, जिसको प्रैक्टिस नहीं है वो नीचे से। ये देखिए ये 2 लॉक हैं ये वाले, ये देख रहे हैं आप, कट है बीच में, ये देखिए एजेस बने हुए हैं 2 ये। अब इसको हल्का सा ट्वीज़र के साथ प्रेस कीजिएगा, इस तरह से प्रेस करेंगे, वो ऊपर से उसे पुश करेंगे तो ये गियर आपके हाथ में आ जाएगा। ये गियर जो है मार्केट के अंदर 4-5 रुपये का गियर अवेलेबल है, तो इसको निकाल लीजिए। निकाल के नेकेड आइज के साथ में आप आराम से इसे ऐसे सर्वे कीजिए, देखिए, देखने में आपको अगर कहीं लगता है कि इसका कोई तीत कटा हुआ है या दबा हुआ है तो इसको नया ला के डाल दीजिए। डालने के लिए सिंपल उसी होल में वापस इसे डाल के प्रेस कीजिए, ये बीच में चला गया, ठीक है जी। और उसके बाद में ये देखिए, ये जो असेंबली है आपकी, ये इस जगह पे ये 4 स्क्रूज़ के साथ में ये असेंबली जो है हम लोग फिक्स करते हैं। ये वाले देखिए ऐसे ये स्क्रूज़ रहते हैं, ये वाले इस तरह के स्क्रू होते हैं, वाशर वाले स्क्रूज़, सेल्फ थ्रेड स्क्रू हैं वाशर के, ये चारों कॉर्नर में लगे हुए हैं। इसके साथ में
यहाँ पे रबड़ की एक वाशर लगी हुई है और इनके इन बिटवीन ही यहाँ पे बड़े बारीक बारीक नरम सॉफ्ट स्प्रिंग्स लगे होते हैं बीच में। वो जो स्प्रिंग होते हैं वो शॉकर का काम करते हैं टू अब्जॉर्व द शॉक। अगर वो नहीं होगा, क्योंकि जब सीढ़ी ने रन करना है, इसने मोटर ने चलना दिया, थोड़ा बहुत तो हिलेगी ना, वाइब्रेशन तो बनेगी। अगर ये फिक्स होगा तो वाइब्रेशन बनने से क्या होगा कि ये प्रॉपर्ली काम नहीं करेगा। तो वाइब्रेशन जो है वो जो स्प्रिंग है वो ऑब्जर्व कर लेते हैं, सीढ़ी को ट्रबल फ्री उसकी मूवमेंट रखते हैं। तो जब भी आप इस असेंबली को यहाँ से निकालने की कोशिश करें तो वापस उसको जो चारों स्क्रूज हैं वो एक ही हाइट पे एडजस्ट होने चाहिए आपके। ये नहीं है कि आपने आगे कर दिया, आगे पीछे करेंगे तो इसका जो बैलेंस है ये आगे पीछे हो जाएगा। देखिए मैंने यहाँ से निकाल देता हूँ। तो कैसे एडजस्ट करेगा हाइट? हाँ जी, कैसे एडजस्ट करेगा? ये देखिए आप, ये ऐसे हो जाएगा, ये ऐसे होने से रीड नहीं कर पाएगा। हाइट एडजस्ट करने के लिए क्या है कि आप स्क्रू जो है वो पूरा टाइट कीजिए, बराबर टाइट कीजिए, किसी को छोड़िए नहीं। बराबर टाइट करने में पूरा अंदर तक जाएगा और पूरा होगा। उसके बाद में जितनी चाइनीज़ वीडियो सीरीज होती हैं उसके यहाँ पे ये देखिए ये 2 स्क्रू लगे हुए हैं। ये देखिए ये 2 स्क्रू लगे हुए हैं, ठीक है जी। ये जो स्क्रू हैं ये ट्रे के लॉक्स हैं। ये जो ट्रे है अगर मैं इसे बाहर खींचूँगा ये ट्रे नहीं बाहर आएगी। अगर ये मैं ये वाले दोनों स्क्रू खोल देता हूँ तो ये ट्रे को खींचूँगा, ट्रे बाहर आ जाएगी। लेकिन कुछ मैन्युफैक्चर ये जो लॉक इस तरह का लॉक भी देते हैं आपको। ये देखिए लॉक दिखाई दे रहा है आपको, ये वाला ये लॉक है। कुछ इस तरह का देते हैं, कुछ ये 2 स्क्रू देते हैं। ये कभी मत सोचिएगा स्क्रू फालतू लगे निकाल के रख लो, जैसे बच्चे ने खींचना है ऐसे बाहर, यहाँ पापा ये क्या हो गया, ठीक है जी। अच्छा, अब मैंने परसों भी एक क्लास में बताया था, पीछे जो लोग बैठे हैं, कि टीवी के अंदर जो फ्रंट पैनल है जो पहले हम लोग यूज़ करते थे उसमें क्या था कि जो स्विच मैट्रिक्स बोर्ड है उसको मेन पीसीबी के साथ कनेक्ट करने के लिए केबल यूज़ करते थे हम। लेकिन आजकल वो फैशन जो है वो पुराना होता जा रहा है। अभी क्या है कि जैसा आपका रिमोट कंट्रोल है वही सेम सर्किट उन्होंने फ्रंट पीसी में बना दिया। जो एलईडी जो यूज़ हो रही है, सेंसर जो रिमोट का है, वही सेंसर सेम फ्रंट पैनल के लिए भी यूज़ हो रहा है। अब मान लीजिए कि फ्रंट पैनल और रिमोट एक ही फ्रिक्वेंसी के हैं और उसका जो अंदर लाइट डिपेंडिंग जो रेजिस्टेंस जो एलडीआर लगा हुआ है टीवी के अंदर, फ्रंट पैनल के अंदर, अगर एलडीआर वो ख़राब हो गया तो ना यहाँ से चलेगा ना रिमोट से चलेगा, क्योंकि एलडीआर जो है दोनों के लिए वो सेम है। सेम रिमोट कंट्रोल इसके अंदर लगा दिया उन्होंने टू अवॉइड द अननेसेसरी कॉस्ट और फ्यूचर में कोई भी ऐसा वायरिंग की वजह से कोई प्रॉब्लम है उस वजह से। देखिए यहाँ पे एक 5.1 चैनल आउटपुट लिखा हुआ है इस जगह पे, 5.1 चैनल, फ्रंट रियर सेंटर वूफर, और ये फ्रंट और रियर राइट और ये लेफ़्ट स्पीकर हैं। ये भी हमेशा रेड और वाइट में ही रहेंगे आपके, रेड और वाइट, ये हमेशा ब्लैक में रहते हैं सेंटर और वूफर। उसके बाद में ऑडियो आउट, ये नॉर्मल ऑडियो आउट है, ये आपकी रेड और वाइट, ये आपकी डिजिटल आउटपुट आ गई, ये आपकी ऑप्टिकल और ये कोएक्सियल, ठीक है जी। ये जो डिजिटल आउटपुट है, ये जो पीछे आप देख रहे हैं यहाँ पे एक छोटा सा लाल स्पॉट देख रहे हैं, ये देख रहे हैं आप स्पॉट छोटा सा है, ये बिल्कुल लेज़र, ये लेज़र लाइट है, ये ऑर्डिनरी लाइट नहीं है, ना यहाँ कोई एलईडी लगी हुई है, ये लेज़र ही है। यहाँ से हम जो प्रो लॉजिक जो एम्पलीफायर्स हैं या जिनके अंदर ऑप्टिकल प्रोविज़न रहता है प्ले करने के लिए एम्पलीफायर के पीछे, तो यहाँ पे हम ऑप्टिकल केबल यूज़ करते हैं इस जगह पे। यहाँ से हम ऑडियो सिग्नल को वहाँ तक लेके जाते हैं। AC3 एक कॉमन है जो डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर जो है DAC बोलते हैं जिसे, वो इसी आउटपुट को ऑडियो में कन्वर्ट कर देता है। ये जो कोएक्सियल है ये कॉमन हमारी डिजिटल आउटपुट है। कोएक्सियल जो है इसमें वीडियो ऑडियो दोनों आ रहे हैं। ये ऑडियो जो है सिंपल जो एम्पलीफायर आपका है, सिंपल एम्पलीफायर, उसके लिए ये जो 5.1 है ये आपकी है होम थिएटर के लिए, DTS होम थिएटर जो लिखते हैं 5.1। पहले 2.1 का सिस्टम चलता था, आजकल 5.1 आ रहा है, 7.1 भी इंट्रोड्यूस हो गया, 9.1 भी इंट्रोड्यूस हो गया। तो 5.1 का सिंपल आप मोटा सा एक ले लीजिए फार्मूला कि 5.1 जब आता है तो उसका मतलब है कि 5 और 1, 5 स्पीकर और 0.1 सब वूफर। तो ये जब सब वूफर का कम्बिनेशन इसके साथ में आएगा तो वो 5.1 बन जाएगी। ये देखिए 1 2 3 4 5 और ये एक वूफर 6, 5.1, ठीक है जी।
ऊपर क्या लिखा हुआ है उसको? कहाँ जी? ये वीडियो आउटपुट है फ्रंट पे। दो सिंपल वीडियो आउटपुट हमेशा येलो रहती है। ये एस वीडियो आउटपुट है। ये देखिए डिन टाइप एक बनी हुई है सॉकेट। इसी तरह का सॉकेट आपके टीवी के अंदर भी होना चाहिए, तभी ये काम करेगा, अदरवाइज़ नहीं काम करेगा, क्योंकि इसमें भी अलग अलग सिग्नल आते हैं। और उसके बाद में ये कंपोनेंट वीडियो आउटपुट है। देखिए वाई है, बी माइनस वाई, आर माइनस वाई। इसी तरह की इनपुट आपके टीवी के अंदर भी होनी चाहिए। अगर नहीं होगा तो नहीं दिखाई देगा। ये जो कंपोनेंट वाला जो है, ये हाई एंड मॉडल्स जो रहते हैं आपके, उसी में आपको दिखाई देगा, वैसे दिखाई नहीं देगा, क्योंकि इसमें जो क्लैरिटी है वो 101% बिल्कुल क्लियर पिक्चर आती है, क्योंकि तीनों सिग्नल्स को हम इंडिपेंडेंटली ट्रैवल करवा रहे हैं वहाँ तक। मिक्सिंग कहीं नहीं करवा रहे। इसमें मिक्सिंग हो रही है पूरी, इसमें भी मिक्सिंग होती है, लेकिन इसमें प्योरली हम R1 वाई अलग ले जाते हैं, B माइनस वाई अलग ले जाते हैं, यहाँ पे वाई ल्यूमिनस जो है इसको अलग ले जाते हैं। तो इस वजह से ये कंपोनेंट जो वीडियो आउटपुट है, ये आपकी नंबर 1 मानी गई है आज तक की। इससे बेटर रिजल्ट और किसी भी आउटपुट में हमें नहीं मिलते हैं। तो पढ़ भी सकते हैं, लिख